दोस्तों ये लड़की उसके बॉयफ्रेंड से उसके घर पे मिलने आती है। मिलने आने के बाद दोस्तों वो उसके घर की बेल बजा देती है। बेल बजाने के बाद दोस्तों उस घर का नौकर आके वो गेट खोलने लग जाता है। उस समय वो लड़की उसे ताने मारने लग जाती है और उसे कुछ बड़ा बुरा कहने लग जाती है। उससे पहले वो आगे क्या हुआ, उससे पहले अगर तिरंगे को थोड़ा सा भी सम्मान देते हो तो उस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और वो लड़की उसके बाद उसके साथ गलत व्यवहार करने लग जाती है, मतलब गलत तरीके से करने लग जाती है। उस समय उस घर का मालिक आ जाता है दोस्तों। उसके सामने वो गलत तरीके से करने लग जाती है और बोलने लग जाती है कि मेरे साथ गलत करने वाला था, अच्छा हुआ तुम आ गए। उस समय वो घर का मालिक आ जाता है और घर का मालिक आने के बाद उसे बोलता है कि ये तुम क्या कर रहे थे। उस समय उसके पास जाता है और उसको एक थप्पड़ मार देता है, मतलब उसको एक दे देता है और उसको घर से भी निकाल